बंदर नहा रहा है, डुबकी लगा रहा है। दिखा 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 बंदर का स्विमिंग पूल। वाओ, बंदर का स्विमिंग पूल। अरे वाह, ऊपर चढ़ गया। वो पिल्ला भी है। और एक और चढ़ा, नहा के बाहर आया। झटक लो, ये भी चला ऊपर। ये गया गया गया। देख अभी फूल देख, ये कितने अच्छे से तोड़ना नहीं है। हाथ भी लगा, किसी ने तोड़ दिया। तोड़ना नहीं है, हाथ किसी ने तोड़ा है। नहीं मत फेंक, रख दो। अगर किसी ने देख लिया तो अपने पेनल्टी बन जाएगा। बंदर भी स्विमिंग कर रहे हैं भाई। इस वाला जो नीचे गिरा ना वो फाले अपने जेब में रख लो। अभी सामने स्विमिंग कर कर के बंदर निकल रहे हैं। सामने जेब में लगाओ डुबकी, लगाओ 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 डुबकी लगाओ। चलो आ जाओ, दूर आ जाओ, इधर आ जाएंगे। अरे हमें कह रहे कि हमारे भी तो बंद करो। हाँ हमें नहीं कूद रहा है ना, कहाँ कूद रहे? गया। अच्छा तार दिख रहा है जी। नहीं, उसे लगा कि वो पूछ तो नहीं है। बैठ के देखते हैं चुप के नीचे। चलो तुम लोग गाड़ी चलाओ, आगे चलिए। एक बोतल खराब है वो। मिल गई। हाँ, एक मिनट। देख कैसे लटक रहा है। उधर नहीं जाना, आगे आगे नहीं जा, आगे नहीं, अभी आगे नहीं। वो हाथ देने के लिए, वो इसलिए उसने तार खींचा था ऊपर। स्विमिंग करके बाहर निकल रहे हैं, नहा रहे हैं बंद। यहीं चलाओ, यहीं चलाओ, यहाँ से वहाँ, वहाँ से। बस बस बंद कर दे अब। चलो ना, रुक जाती हो।
चढला का चला यस यस प्लीज यस सर अगर तू जब मेरी बात सुन लेगा ना तो एक बात कर सकता था तुमने मेरी बात नहीं सुनी ये क्या ना क्या बंदे तुम मार के ना प्लान हां दिया जमा मत है नहीं देंगे अभी गाड़ी दी है ओके पापा यहाँ पर अभी? ये नाम ठीक नहीं लग रहा है ये मेरे दो नटखट ये शाबाश करो अभी दिखा दो क्या दिला दो ये करके दिखाओ ये स्लो मोशन में पानी पापा पानी अभी लेंगे अभी ये शाबाश ऐसा कर ऐसी कर बताओ पापा वो ऐसे करके पलटी मारना ये कर ये ये पकड़ा ऐसे और ये ऐसे